हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल हेल्थ केयर। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे सॉल्विनकोल टैबलेट के बारे में कि यह टैबलेट हमें कैसी कैसी एलर्जी में, कैसी कैसी खांसी में, किन किन समस्याओं में इसको यूज़ करना चाहिए। सो फ्रेंड्स, यह सॉल्विनकोल टैबलेट है जिसकी एमआरपी की बात करें तो यह 56 रुपये 15 पैसे एमआरपी होती है इसकी, जो 10 टैबलेट होती हैं। यह एक इप्का कंपनी बनाती है, बहुत अच्छी बड़ी कंपनी है फ्रेंड्स इसके कॉम्पोजिशन की बात करते हैं तो फ्रेंड्स इसमें पैरासीटामॉल 500 mg पाया जाता है। फेनिलफेरिन जो होता है हाइड्रोक्लोराइड 10 mg पाया जाता है। क्लोरोफेरिनामिल जो होता है मिलियट 2 mg में पाया जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, जानते हैं यह कैसे काम करती है और किन किन समस्याओं में किसको किसको लेना चाहिए और क्या इसका डोज है, क्या इसका साइड इफ़ेक्ट है, क्या इसका बेनिफिट है। चलिए फ्रेंड्स, तो वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, यह टैबलेट खांसी, जुखाम, नज़ला, सूखी खांसी ऐसी आती किसी किसी को, और आँखों से पानी आता है और नाक से छींकें आती हैं ज़्यादा, जुखाम है, तो उन समस्याओं में यह टैबलेट का यूज़ किया जाता है। फ्रेंड्स, इसमें जो पैरासीटामॉल की mg होती है वो 500 mg में होती है और फेनिलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड की 10 mg में होती है और क्लोरमफेनिफेनिल होता है 2 mg में। तो फ्रेंड्स, जब पैरासीटामॉल 500 mg में होता है और ये 10 mg 2 mg, यानी कि इसका डोज जो लोग लेते हैं वह 50 kg से ऊपर होते हैं, वही लोग इस टैबलेट का यूज़ करते हैं। और बच्चों के लिए इसका सिरप आती है, 10 साल तक बच्चों के लिए सिरप आती है। उसके अगर 10 साल अगर 30 से 35 kg के बीच में आपका वेट है या 20-22 kg का वेट है बच्चों का, तो आप इसको आधी टैबलेट दे सकते हैं सुबह शाम। और फ्रेंड्स, एडल्ट डोज की बात करें तो यह एडल्ट डोज में आपको सुबह शाम 2 टाइम लेना पड़ता है एक टैबलेट, जो इसका बेस्ट रिस्पॉन्स आपको देखने को मिलेगा। अगर आपको सर्दी, खांसी, जुखाम, बुखार ये सब प्रॉब्लम है तो आप इसका सेवन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। इसका एक एक डोज सुबह शाम लिया जाता है, 4 से 5 दिन आप इसको ले सकते हैं। इसका डोज़ अगर ज़्यादा दिन तक आप रेगुलर कर रहे हैं तो एक बार अपने डॉक्टर से सलाह ले लें, उसके बाद ही इसका डोज़ लें। तो फ्रेंड्स, इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में जानते हैं। तो फ्रेंड्स, इसका साइड इफ़ेक्ट जैसे आपको जी मतली करना, वॉमिटिंग लगना, इंडाइजेशन, ये सब प्रॉब्लमें आपको हो सकती हैं। यह इसके यह इसके बेसिक साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर इसको लेने से पहले एक बार अपने फैमिली डॉक्टर से रिकमेंड कर लें, उनसे सलाह ले लें, उसके बाद ही इसका यूज़ करें। खांसी कोल्ड के लिए, सर्दी वर्दी के लिए बहुत ही बेस्ट टैबलेट होती है, जो कि आपको एक ही टैबलेट लेना पड़ता है सुबह शाम। इसमें 3 से 4 कॉम्पोजिशन होते हैं जो आपको अलग अलग नहीं लेने पड़ेंगे, एक ही टैबलेट में आपको तीनों चारों कॉम्पोजिशन भी मिल जाएंगे जो आपको अच्छा रिलीफ देंगे। फ्रेंड्स, जानते हैं यह टैबलेट प्रेगनेंट लेडीज़ खाती सकती कि नहीं खा सकती। फ्रेंड्स, यह टैबलेट प्रेग्नेंट लेडीज़ नहीं खा सकती हैं। अगर वह इस टैबलेट का सेवन करना चाहती हैं या उनको कोल्ड या खांसी वैसी आ रही है तो एक बार डॉक्टर को इस टैबलेट के बारे में जानकारी ले लें कि खिलाएं या ना खिलाएं, उसके बाद ही प्रेग्नेंट लेडीज़ को इस टैबलेट का सेवन कराएं। और उसके हिसाब से डॉक्टर प्रेग्नेंट लेडी को डोज की रिक्वायरमेंट बताता है, कितना डोज प्रेग्नेंट लेडी को उसको चाहिए, कितना देना है, कैसे क्या है, तो वह डॉक्टर बताएंगे आपको। दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें एंड चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे ऐसे ही मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो आप तक पहुंचती रहें। थैंक यू।